हेलो गाइस, देख सकते हो आए हैं यूट्यूब से एक सब्सक्राइबर है। तो उन्होंने एक फ़ोन का लिंक दिया है। देख सकते हो उनको चाहिए था एक iPhone 12 4 GB रैम एंड 128 GB स्टोरेज के साथ वारंटी फेयर कंडीशन। तो इस फ़ोन का प्राइस रहने वाला है 21,279 रुपये। से देख सकते हो यहाँ पे फ़ोन का कलर है ब्लू कलर, देख सकते हो यहाँ पे। तो कस्टमर ने उनका एड्रेस सेंड कर दिया है एंड जो ऑर्डर का कंफर्मेशन चार्ज होता है वो भी कस्टमर ने पे कर दिया है। तो देख सकते हैं इधर भी कस्टमर का एड्रेस हमने फिल करके उनको ऑर्डर लगा के दे दिया था, देख सकते हैं यहाँ पे। तो उनको ये फ़ोन 4 से 5 दिन में मिल गया था, तो उन्होंने ये अनबॉक्सिंग वीडियो भेज दिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। चलो दिखाते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो। एंड उससे पहले आपको हमसे ऑर्डर करना है तो ऊपर दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कीजिएगा, आपको हम ऑर्डर लगा के दे दीजिएंगे। तो चले देखते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो।